बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर हूँ आपकी खिदमत में पाकिस्तान वेदर अपडेट के साथ। पेशगोई के मुताबिक मानसून बारिशों का सिलसिला पाकिस्तान में दाखिल हो चुका है और गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशें हुई। जनूबी पंजाब के भी मुख्तलिफ़ इलाकों में काफ़ी अरसे के बाद कहीं कहीं बारिश हो चुकी है, जबकि सूबा सिंध और मशरक़ी बलूचिस्तान में भी इस सिलसिले का आज इंशाअल्लाह आगाज़ हो जाएगा। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक बारिशों का सिलसिला मज़ीद 2 दिन तक जारी रहेगा। आज लाहौर, गुजरावाला, हफ्ज़ाबाद, कसूर, बहावलनगर, साहिवाल, बहावलपुर, मुल्तान, डेरा गाजी खान और गिरदोनवाह में मुख्तलिफ़ मकामात पर बारिश का इम्कान है। आज से सिंध, बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में बारिशों का आगाज़ हो जाएगा। आज से हफ्ता के दौरान सिंध में बारिशों के इम्कानात बदीन, ठट्ठा, तरपारकर, हैदराबाद, शिकारपुर, कराची, दादू, उमरकोट, सक्खर, शहजादकोट, लाड़काना और गिरदोनवाह में आज से हफ्ता तक इम्कान रहेगा। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में इंशाअल्लाह बारिशें मुतवक्के हैं। लसबेला, डेरा बुगटी, आवारान, बारकान, खुशदार, इन इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि पेशावर, कोहाट, पेंगोरा, मर्दान, सवात, एबटाबाद, मुजफ्फराबाद, बालाकोट में बारिशों के इम्कानात अभी भी मौजूद हैं और आइंदा 48 घंटों के दौरान इन इलाकों में कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ बारिशें हो सकती हैं और कहीं पर मूसलाधार बारिशों के इम्कानात भी मौजूद हैं। ये थी अब तक की अपडेट। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।